आज सुबह सुबह घर के बाहर आई तो देखा बाहर का मौसम मस्त ठंडा ठंडा था। रात में हल्की फुल्की बारिश हुई है ना, इसीलिए तो मैं घर के अंदर आई और वीर और उसके पापा के लिए चाय बनाई। तो उन दोनों को मैंने उनका गर्मा गर्म चाय दे दिया। फिर आलू बड़ी और मुनगा की सब्जी बना ली। और आज सब्जी रोटी खाने का मन हुआ तो मैं सब्जी बनाने के बाद हम सबके लिए रोटी बनाई और इधर वीर के पापा कूलर में पानी भर लिए। उसके बाद वीर और उसके पापा गैस चूल्हे की रिपेयरिंग करने लग गए तो मैं घर के दूसरे काम में लग गई। और गैस चूल्हा तो मेरा रिपेयर में लगा है तो सबसे पहले मैं यहाँ की साफ सफाई कर ली, फिर पोछा पानी लगा ली।